हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल एम्पलीफायर रिपेयरिंग। ये देख सकते हैं एमआर कंपनी का 250 वाट है। इसका इंटरनल पार्ट्स टोटल 6 कैपेसिटर दिए हैं। कैपेसिटर को जूम करके दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। और हमारा ट्रांजिस्टर लगा है 4 इधर और 4 उधर। टोटल 8 ट्रांजिस्टर लगा है इसमें, जो कि 2N3773 है, बेल कंपनी का है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स। इसका ये रहा हमारा जो मेन एसी ट्रांसफार्मर है, और ये आउटपुट ट्रांसफार्मर देख सकते हैं। बिल्कुल साफ़ सुथरा एम्पलीफायर है। इसमें हमारा साउंड की थोड़ी प्रॉब्लम थी, जो कि हमारा वॉल्यूम में प्रॉब्लम था, मेन मास्टर और बॉक्स 1 में। और इसमें हमारा एलटी लाइन भी है कॉमन 70 वोल्ट 100 वोल्ट, और जो कि हमारा बॉक्स नॉर्मल यूनिट के लिए है कॉमन 4 ओम 8 ओम। 24 वोल्ट हमारा डीसी सप्लाई है। उधर हमारा एक एमटी है और इधर एक एमटी है। ये आहूजा का डुअल चैनल 1000 वाट एम्पलीफायर है, रिपेयर होने के लिए आया है। चैनल ए में इसका फॉल्ट है, शॉर्टिंग है। सॉरी, चैनल बी में हमारा फॉल्ट है। ट्रांजिस्टर शॉर्ट हो गया है। ये देख सकते हैं एनएक्स ऑडियो कंपनी की है। ये भी एनएक्स ऑडियो कंपनी की है फ्रेंड्स। इसमें हमारे टोटल 4 फैन लगे हुए हैं। ये एसएमडी में है, एसएमडी ट्रांजिस्टर वगैरह है, एसएमडी रेजिस्टेंस। ये भी हमारा एनएक्स ऑडियो कंपनी का है। इसमें 2 फैन यूज़ किए हैं। इसका सामने तरफ 2, पीछे तरफ 2, टोटल 4 फैन इसमें लगे हुए हैं। प्रोटोन कंपनी, ये देख सकते हैं। ये हमारा खुल रहा है। पेचकस हमारा जाम लग गया है। हमने बहुत बार ठोक दिए हैं, इसलिए बिल्कुल नया पेचकस है। इसका ठोक के हालत ख़राब कर दिए हैं। इसका फ्रंट पैनल ये खुल गया है फ्रेंड्स। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा रेडी हो गया।